الفاتحة. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله نعم المولى ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الصلاة والسلام وتحية والإكرام مولانا مولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقط بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وتبارك في كتابه الكريم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صلوات پڑھے بر محمد والے. عزیزان ایمان، بزرگان ملت اور برادران عزیز، محترم لائق سامعین کرام، علماء کرام کی موجودگی اور ایک عرصے کے بعد آپ کے دیار محبت میں میری حاضری. میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، میرے ہمسن اور میرے کمسن، یہ اہل بیت کا شکر نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ اہل بیت علیہ السلام کا کرم نہیں ہے تو کیا ہے کہ ہم خوشی میں بھی اہل بیت کو شامل رکھتے ہیں اور غم میں بھی اہل بیت کو شامل رکھتے ہیں؟ یہ احسان ہے، یہ کرم ہے ان کا کہ نہ انہوں نے کبھی ہمیں بھلایا اور نہ ہم نے کبھی اہلِ بیت کو بھلایا. ہم نے اپنے غم میں بھی اہلِ بیت کو شریک کیا اور ہم نے اپنی خوشی میں بھی اہلِ بیت کو رکھا. کیوں رکھا؟ اس لیے رکھا کیونکہ انہوں نے جینے کا طریقہ بتایا اور مر کے زندہ رہنے کا سلیقہ بتایا. یہ اہلِ بیت علیہ السلام کا ہم پہ کرم ہے کہ آج ہمارے دلوں میں محبت علی جو رما دما ہے. کائنات کے امیر نے فرمایا، جب تمہارے دل میں میرے محبت کی ہلکی سی خنکی محسوس ہو تو جاؤ اور جا کر ادب سے اپنی ماں کو سلام کرو کہ اس نے بغیر امانت میں خیانت کیے ہماری محبت تم تک پہنچا دی. یہ شکریہ ادا کرو. اور لاکھوں کروڑوں سلام ہو اہل بیت پر، کیوں نہ ہوں، کیونکہ وہ ہے ہی علیہ السلام. زیادہ وقت نہیں ہے میرے پاس، دو تین باتیں بہت جلدی جلدی آپ تک رکھنی ہیں اور مجلس تمام ہو جائے گی. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ یہ ہمارا شعار ہے، یہ ہمارا دستور ہے کہ جب اہل بیت نے ہمیں نہیں بھلایا تو ہم نے بھی اہل بیت کو نہیں بھلایا. یہ طریقہ ہے ہمارے یہاں کا کہ جب بھی کوئی ہم نیک کام کرتے ہیں تو اہلِ بیت کو وسیلہ بناتے ہیں. وہ قوم اور ہوگی جس کے اذان بھی بغیر علی کے ہو، جس کی نماز بھی بغیر علی کے ہو، جس کی خوشیاں بھی بغیر اہلِ بیت کے ہو اور موت بھی بغیر اہلِ بیت کے ہو. یہاں تو ہماری موت میں بھی علی ہے، ہماری خوشیوں میں بھی علی ہے. اس لیے علی ہے کیونکہ پوری دنیا محتاج علی ابن ابی طالب ہے. یہ اس بات کو بالکل یاد رکھیے گا. ہم نے اپنے غم میں بھی اہل بیت کو شریک رکھا ہے. اور آواز کبریائی آئی، بسم اللہ الرحمن الرحیم قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ. میرے نبی، بس دو تین منٹ توجہ رکھیے گا تاکہ لوگ و لباب مجلس کا آپ گھروں تک لے جا سکیں. میرے طہٰ، میرے یاسین، میرے مزمل، میرے مدثر، میرے سراج، میرے منیر، میرے احمد، میرے محمد، یہ جو کل تک تمہارے سامنے ہاتھ پھیلانے کی اوقات بھی نہیں رکھتے تھے، آج جب صاحب صلاحیت ہوئے ہیں تو تمہیں کچھ دینے کے لیے آئے ہیں. تو میرے نبی، بس ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تم کچھ دینے ہی چاہتے ہو
तो तुम मेरे कराबतदारों से मुवद्दत अख्तियार करो। लफ्ज़ अरबी के बाद लफ्ज़ उर्दू, उलमा की मौजूदगी में कह रहा हूँ, इतना कंगाल लुगत है कि इसमें अरबी का जो तर्जुमा होना चाहिए वो हम कर ही नहीं पाते। जैसे मिसाल के तौर पर फरिश्तों ने कहा था, क्योंकि एतराज नहीं किया था फरिश्तों ने कहा था, वरना ईमानदारी से बताइए हम खिताबत में कह जाते हैं कि फरिश्तों ने इतराज कर दिया, परवरदिगार तो उसे बनाएगा जो जमीन पे जाके दंगा और फसाद करेगा। उलमा की मौजूदगी में कह रहा हूं, क्या फरिश्तों की औकात है कि अल्लाह के सामने अकड़ जाए? मेरा एक सवाल है भावनगर में, क्या फरिश्तों की औकात है कि अल्लाह के सामने अकड़ जाए? एक सलवात पढ़िएगा बर मोहम्मद वाले मोहम्मद से। जब आपका आलिम आए तो खड़े होकर इस्तकबाल किया करो, एक और सलवात पढ़े बर मोहम्मद वाले। अल्लाह इजाजत है, अकबर हमारे उलमा की सेहत और सलामती के लिए बाबा से बुलंद नारा है सलवात इशारा। बस दो तीन जुमले हैं और तकरीर तमाम हो जाएगी। का मतलब का फरिश्तों की औकात और हैसियत है क़िबला कि वो अल्लाह के सामने अकड़ जाए और कहे परवरदिगार तू उसे बना रहा है। फरिश्ते ये बताना नहीं चाह रहे थे, उलमा ने लिखा फरिश्ते ये बताना चाह रहे थे क्योंकि इंसान बना है आग से, पानी से, मिट्टी से, हवा से। फरिश्ते बताना चाह रहे थे कि चारों की तबीयत अलग है, आग की तबीयत अलग है, हवा की तबीयत अलग है, पानी की तबीयत अलग है। जब चारों एक जगह हो जाए तो इंतशार हो जाता है। फरिश्ते अकड़ नहीं रहे थे परवरदिगार के सामने कि तू उसे बना रहा है, फरिश्तों की औकात है। तो जो तर्जुमा होना चाहिए हमारे यहाँ वो हो नहीं पाता है क्योंकि उर्दू कंगाल लोगत है। तो बस तवज्जो रखिएगा मेरे नबी, इनसे कह दीजिए कि तुम क्या अदा करो, तुम मुवद्दत अख्तियार करो। किससे? अहले बैत से। अब खुदा की कसम मुझे अपनी ईमानदारी से बताइए, जो लोग हज करने जा रहे हैं और हज के फराइज है कि हज वही करेगा जो मकरूह ना हो, भाई तवज्जो फरमा रहे हैं आप, मैं क्या अर्ज कर रहा हूं आपके सामने, का मतलब ये है, लोग को लबाब ये है कि अहले बैत से मुवद्दत जरूरी है, वाजिब नहीं है, वाजिब ऐनी है। अहले बैत से मोहब्बत जरूरी है और यही वजह है कि आज हम अहले बैत से मोहब्बत कर रहे हैं। खुदा की कसम खा के कह रहा तकरीब है, खुशी है हमारे घर में, मगर आज हमारे घर में मजलिस है। अगर किसी और के घर में होता ना तो लोग कहते ये क्या मजलिस है, ये क्या है, मगर हमने मजलिस कर कर बताया है कि ये अहले बैत को बुलाने का तरीका है। जो कहीं नहीं जाते हैं वो मजलिस के बहाने चले आते हैं। एक सलावत पढ़े बर मोहम्मद व आले मोहम्मद पे, क्योंकि अब हमारे यहाँ मामला शादी के बुनियाद पे। क़िबला एक बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूं, बनामे शादी, तरह तरह के कारनामे ईजाद हो गए बनामे शादी। मामला क्या है? शादी, और हो रही है सिर्फ बर्बादी। मकसद इस्लाम को समझना चाहिए कि इस्लाम हमसे चाहता क्या है और हम इस्लाम को देना चाहते क्या हैं। क्योंकि कायनात के रसूल ने बताया है कि घर में आ जाना और बात है, दुल्हा बनकर खदीजा को ले जाना और बात है। भैया तवज्जो फरमा रहे हैं, क्योंकि जो रसूल, वो रसूल खदीजा को लेने जा रहा है, खुदा की कसम जो आयत ना लेने गया, जो कुरान के किसी अल्फाज को भी लेने ना गया, जो जहां था आयतें वहीं आई। मेरे नबी तू मकान में था, हमने मकान में आयतें भेजी। मेरे नबी तू कारदार में था, हमने कारदार में आयतें भेजी। मेरे नबी तू मिंबर में था, हमने आयतें मिंबर में भेजी। तू मेहराब में था, आयतें मेहराब पे गई। लाखों करोड़ों सलाम करो खदीजा को कि जो नबी कुरान की आयतें ना लेने गया हो, वो नबी खदीजा को लेने जा रहा है। और खुदा की कसम खा के कह रहा हूं, उलमा की मौजूदगी में कह रहा हूं कि नबी का दिया हुआ रिश्ता नहीं है खदीजा को, खदीजा का भेजा हुआ रिश्ता है नबी को। और पूरी उम्मत को खाना खिलाया खदीजा ने, और खिलाने के बाद लोगों को बताया वो जो मोहम्मद रहता है ना, ये बताओ कि उसका कैरेक्टर कैसा है। अल्लाह जाने में कहीं लेके जाना चाह रहा हूं, खदीजा एतराज नहीं कर रही थी, खदीजा शादी की नीयत बता रही थी कि जब किसी से शादी करना तो बैकग्राउंड पता कर लेना कि उसका बैकग्राउंड क्या है। 70 अफरादों के बीच में मोहम्मद की सदाकत की कसम खिलवाई। अरे मैं क्या कह रहा हूं आपके सामने, अमीनी की कसम ली मोहम्मद की, सदाकत की कसम ली मोहम्मद की,
और फिर लोगों ने एक जुमला कहा और मजलिस तमाम है आपके सामने। पता है जब बात मोहम्मद की चली ना तो अंधेरे में खतीजा ने मोहम्मद का रिश्ता नहीं भेजा, उजाले में रिश्ता भेजा। कल का कोई मुंह चोर राइटर ये ना लिख दे कि मोहम्मद ने दौलत की लालच में रिश्ता भेज दिया, बल्कि दुनिया को बताया कि खतीजा कहते किसे हैं। पूरी उम्मत ने मोहम्मद को देखा कि मोहम्मद ने रिश्ता नहीं दिया, खतीजतुल कुबरा की तरफ से रिश्ता गया। अरे उसकी तरफ से रिश्ता गया जिसके दौलत पे खा खा कर लोग गनी बन रहे थे, जिनके पेट में खाना खतीजतुल कुबरा का था। आप देख रहे हैं आप कहां लेके जा रहे हैं शरीयतों को। खतीजा ने पहले अमीनी की कसम ली मोहम्मद की, और जब बात हो गई ना तो कुछ औरतें खतीजा के पास आईं और आने के बाद एक जुमला कहा, बीबी आप उसी फकीर से शादी कर रही हैं जिसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है। लाखों करोड़ों सलाम करना खतीजतुल कुबरा को जब किसी शादी का वलीमा खाना, तो ये बीबी का जुमला लेके जाइएगा। क्या कहा, बीबी आप उस फकीर से शादी कर रही हैं, उस गरीब से शादी कर रही हैं। कहावत है कि आपके बाप दादाओं की जूतियां अर्श मिलती थी, ताज अर्श मिलते थे। तो खतीजा ने एक जुमला कहा, तुम सिर्फ और सिर्फ सामने देख रही हो, मैं मोहम्मद को देख रही हूं, मैं उसकी अमीनी को देख रही हूं, मैं अल्लाह के ताहा को देख रही हूं। और तुम और तो क्या कहती हो कि हमारा बाप दादा वो था कि जिसके सर के ताज अर्श मिलते थे। तो याद रखना, पीछे हटो, एक वक्त ऐसा आएगा कि जब मेरे मोहम्मद की जूती अर्श के ऊपर जाएगी। ये मेरा मोहम्मद है। कायनात ने अजब मंजर देखा, दुनिया ने इससे बड़ा कभी वलीमा ना देखा जैसा वलीमा खतीजा ने किया, तारीख का सबसे बड़ा। और माशाल्लाह ये महीना जो चल रहा है, उलमा की मौजूदगी में कह रहा हूं, ये बरकतों वाला महीना क़िबला, ये इज्जतों वाला महीना, ये शफकतों वाला महीना, ये ईद पे ईद देने वाला महीना। ये आ गया है रजब का महीना, मुस्कुराते हुए इस्तकबाल करो, क्योंकि इसी रजब में अली आ रहे हैं काबे में। मुस्कुराते हुए इस्तकबाल करो इस रजब का। लाखों करोड़ों सलाम करो अहले बैत को कि अहले बैत ने हमें जीने का तरीका बताया, अहले बैत ने हमें मरने का सलीका बताया। अगर अहले बैत ना होते तो कौन बताता कि जिया कैसे जाता है, अहले बैत ना होते तो कौन बताता कि मरा जाता है। मगर लाखों करोड़ों सलाम हो अहले बैत की ज़ात पर। क्या आज अहले बैत ने हमें जीने का भी तरीका बताया और आज अहले बैत ने हमें मरने का भी तरीका बताया। और यही वजह है कि आज हम अपनी खुशी में भी अहले बैत को नहीं भूले। जब अहले बैत हमें नहीं भूले तो हम अहले बैत को नहीं भूले। यही तो किसी ने कहा था ना, मौला हम चाहते हैं कि मेरे घर में शादी है, आप तशरीफ लाएं। तो कायनात के ज़ैनुल आबिदीन ने, जो एक वक्त में मातमदार भी था और एक वक्त में अजादार भी था, यही तो कहा था उससे, मौला मैं चाहता हूं कि आप मेरे घर तशरीफ लाएं। तो इमाम ने फरमाया, तुम तो जानते हो ना कि बादे करबला हमने खुशियों में जाना छोड़ दिया है। तो पूछने वाले ने कहा, मौला कोई रास्ता है जो आप अमीर घराने के लोग गरीब घराने में तशरीफ लाएं? तो इमाम ने एक जुमला फरमाया, इमाम फरमाते हैं, अगर तुम चाहते हो कि हम तुम्हारे घर आए तो ऐसा करो, मेरे बाबा की गम बर्पा करो, मेरे बाबा की मजलिस बर्पा करो। खुदा की कसम वो मजलिसों का इजाद करना, और मुन्ना भाई इस चीज को लेकर जाइएगा, और आज इन मजलिसों का करना इस बात की दलील है कि हमने अहले बैत को अपनी खुशी में बुला लिया और अहले बैत हमारी खुशी में शरीक हो गए। यही तो कहा था इमाम ने कि मेरे बाबा की मजलिस हम बर्पा करो, हम आएंगे। तारीख बताती है कि उसने खुशी खुशी घर में आया, आने के बाद जौजा से कहा कि कल मजलिस होगी। पहले जौजा ने कहा, कैसे होगी? कहा यूं होगी, क्योंकि हम इमाम के पास गए थे और इमाम आली मकाम ने एक जुमला कहा है। कहा क्या कहा इमाम ने? कहा इमाम ने फरमाया कि तुम मेरे बाबा की मजलिस बर्पा करो, हम आएंगे। अदादारों अब एक जुमला बताऊं आपके सामने कि इस मजलिसों की अजमत कितनी बड़ी है। हम ये मजलिस क्यों करते हैं? ये रिवाजन नहीं करते कि बाप दादा करते चले आए थे तो हम कर रहे हैं। हम इसलिए करते हैं क्योंकि हमने मजलिस की
और हमारा चौथा इमाम आ गया। पता है क्यों? क्योंकि मेरे इमाम ने ऐसी ऐसी मुसीबतें बर्दाश्त की है ना। किसी ने इमाम से पूछा था, मौला कौन कौन से मुसीबत आप पे हुए? जुमला पढ़ू उलमा के सामने बोलने की जसारत कर रहा हूं। इमाम ने फरमाया, वो गम पछताया है जो हम पे ना हुए, वो गम पछताए हैं जो हम पे ना हुए हों। अब एक जुमला पढ़ू बता दो। किसी ने कहा, मौला कैसे कैसे तुम? इमाम ने फरमाया, पूरी दुनिया का गम एक तरफ था, मां बहनों को बेपर्दा देखना एक तरफ था। जज़ाकुम अल्लाह, खुदा आपको कोई गम ना दे सिवाय हमें मज़लूम करबला के। अज़ादानो, आप देख रहे हैं कि हम अहले बैत को मानने का सबूत कैसा दे रहे हैं, हम अहले बैत को मानने की दलील कैसी दे रहे हैं। इमाम से पूछा, वो इमाम हमारा खुशियों में आने वाला है। अज़ादारो, कोई आता है ना तो उसे तोहफा दिया जाता है। अब तुम इमाम को तोहफा क्या दोगे? क्योंकि इमाम तो खुशियों में आ रहा है ना, तो तरकीब बन गई कि जब इमाम को अपनी खुशी में बुलाना हो तो मजलिस बर्पा करो। मौला, हमारे पास एक मजलिस हुसैन था तुझे बुलाने के लिए। मौला मौला, हमारी इन मजलिसों को कबूल करना। मौला, जिनकी लिए है, जिनकी खुशियों के लिए, जिनके लिए तुझे बुलाया गया है, मौला इन्हें दुनिया की नजर बस से बचाना, इन्हें कोई गम ना देना सिवाय हमें मजलूम करबला के। अब दो जुमला मसायत का पढ़ दूं ताकि हम पता हो जाए मजलिस का और मजलिस तमाम हो जाए। जुमला सुनेंगे, अल्लाह ताला वो कहता है, मौला कैसे आएंगे? इमाम ने फरमाया, हम आएंगे मेरे बाबा की मजलिस बर्पा कर। ए अल्लाह ताला, तारीफ बताती है, घर में मजलिस रखी गई। इमाम से किसी ने कहा, मौला आप चले, मजलिस शुरू हो गई। इमाम ने अपने अथाब से फरमाया, तुम जाओ, मेरी माँ आ चुकी है, हम पीछे पीछे आ रहे हैं। ए अल्लाह ताला, बानी मजलिस इंतजार करता रहा कि इमाम तशरीफ ला रहे हैं, लेकिन वक्त ज्यादा होता रहा, इमाम ना आए। अल्लाह ताला, वक्त बढ़ता रहा, इमाम ना आए। लो अल्लाह ताला, मर्सिया शुरू हो गया। लो अल्लाह ताला, मजलिस शुरू हो गई। अल्लाह ताला, वक्त क्रिया यह है कि इमाम को सलाम करते चलो। अल्लाह ताला, तारीख बताती है, जैसे ही एक मतलब मजलिस शुरू हुई ना, अल्लाह ताला, बानी मजलिस तड़प रहा है कि इमाम नहीं आए। लो अल्लाह ताला, मजलिस खत्म हो गई। अल्लाह ताला, बानी मजलिस जैसे ही बाहर गया ना, तो अब दिल पे हाथ रखोगे तो जुमला कहूं, तुम्हारा और मेरा चौथा इमाम वहां बैठा था जहां तुम अपनी नालायक उतार कराते हो। अदादारो, इमाम वहीं पे बैठा हुआ था, हाथों को जोड़ के कदमों में गिर गया। गिरने के बाद कहता है, मौला कोई गलती हो गई जो आप अंदर तशरीफ ना लाए, आप बाहर बैठे हैं। इमाम ने फरमाया, अरे अरे तुझसे गलती ना हुई, अरे मैं कहां बैठा, मेरी दादी मजलिसों में कभी इस अदादार के पास, कभी उस अदादार के पास, लाओ लाओ मेरे हुसैन का मरहम मुझे दे दो। अदादारों में जुमला पढ़ू, इमाम ने जुमला क्या पढ़ू? इमाम ने फरमाया, तुमने मेरी गुनाहगार आंखें देख नहीं रही थी, अरे मैं देख रहा था कि कहीं मेरे दादा नाना बैठे थे, कहीं मेरे बाबा बैठे थे, कहीं हसन मुश्तबा बैठे थे। मेरी माँ हुसैन के गम को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी, अरे जब भी कोई मुझे बुलाता है तो मैं वहां बैठ जाता हूँ जहां सादार नालायन उतार कराते हैं। ए मौला, तुम्हारे अश्कों पे सलाम। ए मौला, तुम्हारे जख्मों पे हम गरीबों का सलाम। ए मौला, हमारी खुशियों में आने का शुक्रिया। ए मौला, जो हक था वो अदा ना हुआ तुम पे रोने का। या आलम الذين ظلموا انا لله و انا الیہ راجعون رتم بقضائه تسلیما لامره। माबूद, तू महमूद है तुझे मोहम्मद का वास्ता, तू आला है तुझे अली का वास्ता, तू एहसन है तुझे हसन का वास्ता, तू कदीमुल एहसान है तुझे हुसैन का वास्ता, तू फातरुस समावात वल अर्ज़ है तुझे फातिमा ज़हरा का वास्ता। माबूद, जो बीमार उनको सेहत शिफा फरमा, जो परेशान उनकी परेशानियों को दूर फरमा, जहाँ जहाँ भी शियाने हैदर करार है उनकी जान व माल व इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमा। माबूद, परचम इस्लाम को सरबुलंद फरमा, दुश्मनान इस्लाम को निस्तो नाबूद फरमा। माबूद, हमारे उलमा का साया हमारे सरों पे दायम व कायम रहना। माबूद, तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता। माबूद, जिनके वसीले से ये मजलिस हुई है और कोशिश थी कि हमारा गरीब इमाम हमारी इस खुशियों में शिरकत फरमाए, परवरदिगार ये दुनिया की नज़र बंद से बचाना। परवरदिगार, ये मकरूज हों तो इनके कर्ज को दूर फरमाना, ये परेशान हों तो इनकी परेशानियों को दूर फरमाना। परवरदिगार, ये बीमार हों उनको तो शिफाए कुल्ली अता फरमा।
दुआओं में से खास दुआ यह है कि इतनी ज़ोर से आमीन कहना कि तुम्हारी आवाज़ मदीने मनव्वरा तक पहुँच जाए। परवरदिगार इन अज़ादारों के अश्कों का वास्ता, जल्द अज जल्द रोज़ाए फातिमा ज़हरा की तामीर फरमा, जल्द अज जल्द रोज़ाए फातिमा ज़हरा की तामीर फरमा, जल्द अज जल्द रोज़ाए फातिमा ज़हरा की तामीर फरमा, दुश्मन फातिमा ज़हरा को निस्तो नाबूद फरमा, हमारे आखिरी हुज्जत इमाम ज़माना का ज़हूर अता फरमा, उनके अमान व अंसार में हम सबको शुमार फरमा। Thank you.